नमस्कार, मैं हूं आपके साथ निलोफर अंसारी और आप देख रहे हैं V9 न्यूज। देश और राज्यों की हर बड़ी खबर पर रहती है हमारी पैनी नजर। तो आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। जिनके कंधे पर सड़कों को गड्ढा मुक्त कराने की जिम्मेदारी, वह कार्यालय में बैठकर भर रहे खर्राटे। पीडब्ल्यूडी के जेई बीडी तिवारी का कार्यालय में बैठकर सोते हुए वीडियो वायरल। अयोध्या शहर के जेई हैं बीडी तिवारी। अयोध्या में आने वाले हैं कई त्योहार, लापरवाह जेई का वीडियो हुआ वायरल। प्रांतीय खंड लोक निर्माण विभाग सिविल लाइन में है कार्यालय। अयोध्या से ब्रिजेश सैन की रिपोर्ट। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए V9 न्यूज। हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नमस्कार।